हे गाइस, वैसे तो आजकल हम लोग का सिर्फ घूमने का वीक चल रहा है। जब से मैं बनारस आई हूँ सिर्फ घूम ही रही हूँ, ये यहाँ से वहाँ। और ये देखिए, हम सोमवार गए थे, बहुत मज़ा आया था गाइस, बहुत मज़ा आया था। हम लोग बाइक से गए थे और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा था वीडियो। मैं वहाँ का सारी व्यू लिए, सारी पिक्चर थी, मैं सारी पिक्चर धीरे धीरे करके अपलोड करूँगी। आप देखिएगा, बहुत मज़ा आया हम लोगों को। और रास्ता बहुत ही अच्छा था और नीचे खूब सारे झरने थे, खूब सारा पानी था और खूब सारे मंकीज़ थे। कीप वॉचिंग, बाय।